विटल बक गोरा कुंभार की हैवत रंग समय उस विट्ठल को भूलकर घर परिवार में ध्यान दे दे तो आपकी बड़ी कृपा होगी विट्ठल भी तो हमारे परिवार का हिस्सा है हाँ हाँ तो परिवार के सारे सदस्यों से, से मिलने का समय बराबर बराबर बांटना चाहिए ना देखो इस विट्ठल ने तुम्हें मेरी अर्धांगनी के रूप में चुना और ये नन्हा बालक भी उसी विट्ठल की ही देन है हाँ हाँ विट्ठल की देन है तू उसी विट्ठल का प्रसाद समझकर कभी लीजिए ना अपने हाथों में कभी अपने गोद में उठा कर खिलाई ना इसको यदि आप सारा लाड प्यार उस विठल पर ही नौछावर कर दोगे तो इस नन्हे विठल के हिस्से में क्या आएगा ये ये गीली मिट्टी विठल अब दोनों विठल को आप ही संभालिए मुझे कुएं से पानी लेने जाना है ध्यान रखिएगा आज अपने विठल के लिए मटका बनाऊंगा और प्रतिदिन उस मटके में पानी भर के अपने मिठ्ठे को स्नान कराऊंगा तुझी सामारी तरा मे पिखेरा भी मेरी निरी तुझा राव I'm sorry.

दिवस तू ही मान साजी घर सोड़ू नको तुझा हाथी है गाँव सारा सर गजल काजी रे देवा काजी रे माजा देवा काजी रे देवा काजी रे माजा देवा काजी रे सुपर अपने का साथ नहीं छोड़ा। जैसे भक्त पर हमें गर्व है तुम भी धन्य हो माते जो अपने पुत्र के लिए भगवान तक से लड़ने को तैयार हो गई जैसे शांति के लिए उसका पुत्र है वैसे ही मेरे लिए है और कोई अपने पुत्र को दुखी नहीं देख सकता सुंदर सुंदर आहे त्याच्या पाठीमागं ही आमची दिदी आहे दिदी खरंच तुझ्यासाठी जोरदार आणि तुझं अभिनंदन आणि आभार मानतोय तर या बहारदार नृत्यासाठी ज्या ज्या थोर देणगीदारांनी उदार असते देणगी दिलेली आहे त्यामधील पहिले देणगीदार आहेत सन्मान्य सुभाष गोपी साहेब शंभर रुपये सन्मान्य सौ वंदनताई गोपी मॅडम शंभर रुपये सन्मान्य सौ माळी मॅडम शंभर रुपये सन्मान्य गोटीराम प्रथाम भोपी शंभर रुपये सन्मान्य सर शंभर रुपये सर्व देणगीदारांचे विद्यार्थ्यांचे मनपूर्वक आभार धन्यवाद धन्यवाद